एक बार एक तोता कहीं से आम का बीज लाता है और वह बीज रेल की पटरियों पर गिर जाता है। कुछ दिन बाद वहीं आम का पेड़ उग आता है। तोता आम के पेड़ की रखवाली करता है और पेड़ पर पानी डालता है। कुछ दिनों बाद आम का पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है और उसमें बहुत सारे आम के फल लगते हैं। लेकिन एक दिन एक ट्रेन दौड़ती हुई आती है और आम के पेड़ को तोड़ देती है और आम का पेड़ नष्ट हो जाता है। ये देख तोता रोने लगता है। फिर भी सिर्फ 2 लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया।